हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं ये हिमालय की तरफ से ब्रीसोल टैबलेट्स हैं जो कि स्पेशली एलर्जिक कॉफ और एलर्जिक रनी नोज़ के लिए यूज़ होता है। आप ये ले सकते हैं, लेकिन आप लेने से पहले कोई डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लीजिए। तो ये मैंने लिया है, यहाँ पे MRP है 165 रुपीज़, लेकिन मैंने नियरेस्ट फार्मेसी से 150 रुपीज़ के दे के लिया है और इसमें 60 टैबलेट्स है, 60 टैबलेट्स। और ये देख सकते हैं आप ये दे सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।